कोरियर कफ सिरप आसुची ट्विन सिटी को वर्तमान छुईलाणी निषिद्ध कफ सिरप लिंक गतकाली कटक एवं भुवनेश्वर में चढ़ाऊ बेले जबत होईछि कोटिए टंकार कफ सिरप ट्विन सिटी रे एसटीएफ माराथन रेड करिछि कटक परे भुवनेश्वर में राति अधिया चढ़ाऊ होईछि बिहार पाटनारू कोरियर आसीथिला विपुल परिमाण एक कफ सिरप मंचेश्वर स्थित ड्रागन कोरियर कंपानी रे पसी तनाघना करिछि एसटीएफ सह जिला प्रशासन टीम पेटी पेटी कफ सिरप जबत करा जाइछि बेआईन कफ सिरप स्मग्लिंग रो चेर खोजुथिबा बेले जणे व्यक्ति को अटक रखी पचरा उचरा करुछि एसटीएफ गतकाली कटकरू मध्य विपुल परिमाण कफ सिरप जबत करा जाइछि क्राइम ब्रांच एसटीएफ बादामबाड़ी रो एलआईसी कॉलोनी रे एक कोरियर संस्था रे चढ़ाऊ करी पाखापाखि 34 लाख टंकार कफ सिरप जबत करथिला एही घटना रे कोरियर संस्थार जणे कर्मचारी को उठाई दिया जाइछि ए सबु कफ सिरप हिमाचल प्रदेश रो आसीतिबा जणा पड़िछि उभय घटना रे समानता रहिछि उभय स्थान रे कोरियर कंपनी जरिया रे ही आसुछि कफ सिरप उभय क्षेत्र रे राज्य बाहरु आसुछि कफ सिरप आगरू पश्चिम ओडिशा रे विपुल परिमाण कफ सिरप जबत होइतिबा बेले एबे ट्विन सिटी रे व्यापिलाणी बेआईन कफ सिरप निशा वर्तमान कफ सिरप निशा छलाणी किंतु केउ उद्देश्य रे काहींकी ए सबु कफ सिरप अणा जाउची आ माध्यम होउची कोरियर रे तेणु सबुकु नै बड़ प्रश्न रहउची किए मगाउतला ए कफ सिरप केउ मानकर एथिरे संपृक्ति रहिछि केउ ठाकू ए सबु कफ सिरप पठा जाउची ता सहित जहाँ कह जाउची युव वर्गों को एही कफ सिरप निशा रे मताइबा पाई एभली किछि चालान करा जाउची कोरियर माध्यम रे ताकू नै मध्य अनेक सूचना वर्तमान सामना को आसुची जेतले कि तदंत मध्य चलीछि जे केउ मानकर संपृक्ति रहिछि ए कफ सिरप चालान रे ता सहित आउ केउ सब स्थान को टार्गेट रे रखिछंती से सबु को नै वर्तमान खोलताड़ जारी रहिछि तेणु कफ सिरप वर्तमान निषिद्ध कफ सिरप जाकू कह जाए जेतले कि ए कफ सिरप पाई जने डॉक्टरंकर प्रेस्क्रिप्शन आवश्यकता रहउछि किंतु एबे जेबोली भाबे कोरियर माध्यम रे पठा जाउछि एवं ए निशा रे वर्तमान युवा वर्ग को बाया करिबा पाई एभली करा जाउतबा सूचना सामना को आसुछि अधिक सूचना दवा पाई कटकरू किरण कानून को हम प्रतिनिधि हम सहित जोड़ी गलेनी किरण वर्तमान किछि अपडेट किछि जणा पडिलानी जे एउथरे केउ मानकर संपृक्ति रहिछि देखो बर्तमान सुधा कौन प्रकार जना पड़ना जन को कोरियर संस्थार जन को अटक रखी पचरा उचरा करुच्ची एसटीएफ ड्रग्स कंट्रोल विभाग एवं जो जिला प्रशासन रूपे कह 36 पेटी सॉरी क्षमा करें 34 पेटी 34 पेटी कफ सिरप जबत करा जहाँ बेआईन भाव ये गोटे आम जो प्रसंग आज आलोचना करुचे प्रसंग हूँ कोरियर आज आलोचना करुचे से प्रसंग हूँ कोरियर निशा चालाण कहीं निशा चालाण हो तार जदि आम कारण खोजा साधारणतः लोक मैंने देखते विभिन्न उपाय निशा आनी आप देखिए एयरपोर्ट केतले जबत होते बस रु गंजेई जबत हो तेज कोरियर आसिले साधारणतः कहीं सन्देह करेंगे नहीं ताकू नजर रखी निशा व्यवसाय करुवा जो मेडिसिन कफ सिरप व्यवसाय करुवा व्यवसायी मैंने कोरियर को माध्यम कर कहीं कोरियर पार्सल जी पठेब तार ना रे ग्रहण कर ना रा भितर कौन अच्छी कहीं जानीपारे ना जहाँ एक सरल उपाय होती जो ट्रांसपोर्टिंग रे कौन समस्या हुए ना कारण से जो बस्ता होती आसर केवल मेनसन हो कौटू आसला और कौटी पहुँचब आ कौ कोरियर नौ तार स्टिकर रही से सुविधा हुए ये भाव गला बाट देकी कफ सिरप पाणी बिक्री करने तेबे यही जो कालीर चढ़ाऊ निश्चित रूपे कहवा गोटे बड़ सफलता एसटीएफ को जो कोरियर संस्था को ट्रैक करथिला से ट्रैक करिया परे ड्रग्स कंट्रोल विभाग और एसटीएफ ट्रैक करथिला एथिरे कौन आसुची प्रथमे कटक बादामबाड़ी एलआईसी कॉलोनी थिबा से कोरियर संस्था पर चढ़ाऊ करथिला 17,000 बोतल जहाँ दाम हम 34 लाख ऊर्ध हम से कफ सिरप जबत करथिला जन को अटक रखिला किंतु ये कहूँ चाहिए जहाँ को अटक रखी से होउछन्ती कोरियर संस्थार कर्मचारी किंतु प्रकृत में जो बेनामी भाव जी मगई सी प्रकृत में किए एवं से जो मगई कौटी चालाण होता डिस्ट्रीब्यूटर को दि जाता ना दुकानी की सप्लाई करा से नहीं बर्तमान सुधा एसटीएफ कौन सूचना देनी जहाँ आम सका कहूँ जहाँ बर्तमान प्रसंग नहीं कोरियर माध्यम पलटि जेहेतु से सी लेके आसे कौन सन्देह कर अवकाश ना जो सुविधा हुए जो यही भाव निशा कारबार करने
କରୁଥିବା ବ୍ୟକ୍ତିମାନେ ଏଇଭଳି ଉପାୟରେ ନିଶା କାରବାର କରାଉଛନ୍ତି। या पूर्व नजीर रही आप देखिपे केतले स्पेशल चैम्बर कराए गाड़ी से अजय चालाण कराए आप देखिपे ब्राउन सुगार एयरपोर्ट धराई निकट में 30 कोटी टंकार निशा द्रव्य जगत कराई एयरपोर्ट किंतु एथर जो प्रथम थर पर जो कोरियर संस्था धराला निश्चित रूप पुलिस एसटीएफ को सफलता कहीं एभली एक घटना को ट्रैक करके लोकलोचन को आनी पार्ची एवं विपुल परिमाणर कफ सिरप को जबत कराई जहाँ लोक मान पाखे पहुँचा पूर्व ताकू निज हेफाजत को नहीं एसटीएफ तेज जो व्यक्ति जनक कोरियर संस्थार धरा पड़ी प्रकृत जो जेरा चली प्रश्न रही जे से जानी कि जानी कि ए कौन आसूची पूर्वर से कारबार कोरियर संस्था संपृक्त थिला कि एवं जो बेनामी लोक यह मगाऊँच बेनामी संस्था मगाऊँच ना से लोक किए तांकू मध्य पचरा उचरा करुछि जो आसूछि जो ठारू एवं कटक रे पहुँचिया परे केउठिकी जीव कोरियर जो एड्रेस रही केवल कोरियर एड्रेस पर आपण जानथिबे विभिन्न समय ए सब को नहीं वर्तमान तनाघना जारी रही हुए तो बहुत शीघ्र यार गोटे पर्दाफाश हो। धन्यवाद किरण कानून गो आम सहित जोड़ी होते सीधासख कटक प्रतिनिधि ए संपर्क में सविशेष सूचना देते।